तो है गाइस, आज है वीकेंड सैटरडे। सो अब उठा हूँ मैं रात 1 बजे सो के सुबह 11 बजे। ठीक है, तो अब हम करते हैं सफाई यहाँ की, पोछा वगैरह मारते हैं, उसके बाद बनाते हैं खाना। चलो लेट्स गो। Oh my god. मैंने पूरा मेरा रूम इसकी सफाई मैंने कर दिया है। जिंदगी में ऐसा कोई आए तो लाइफ सेट हो जाए।